brought to you by Nova शुद्ध घी। जब जब खाए दिल खुश हो जाए, सदियों का नोवा शुद्ध देसी घी, सपना स्वस्थ भारत का। I love घी। नमस्कार दोस्तों, क्राइम तक में आपका स्वागत है। आज एक बहुत बड़े मुद्दे पर आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। दरअसल कफ सिरप से बच्चों की जो मौत हुई है, खासकर मध्य प्रदेश में 14 बच्चों की मौत हुई है, राजस्थान में भी कई बच्चों की मौत हुई है। इसको लेकर केंद्र सरकार ने तमाम जगह सारे स्टेट्स और यूटीज को एडवाइजरी जारी करी और कहा है कि अगर कफ सिरप जहरीला हो रहा है, यानी कि बहुत टाइम तक रखा गया है, तो इसे तुरंत हटा लेना चाहिए। केमिस्ट को बोला गया है और ऐसे में दवा कंपनी से भी तमाम दिशा निर्देश और रूल फॉलो करने के लिए कहा गया है। सबसे बड़ी बात, ये जो कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप है जिससे पीने से मध्य प्रदेश में प्रवेश 14 बच्चों की मौत हुई है, इसमें पाया गया है कि जहरीला केमिकल इसमें डेवलप हो गया था जिसका नाम था डायरेथिन ग्लाइकॉल, DEG जिसको कहा जाता है। सवाल ये उठता है कि ये पहली बार ऐसा हुआ है या पहले से होता आ रहा है? नहीं, कफ सिरप से हमने देखा है कि पहले भी कई ऐसे केसेस आए हैं चिराग जी। हमने बिहार में भी देखा था, झारखंड में भी देखा था, छत्तीसगढ़ में भी देखा था हमने। ऐसा नहीं कि कोई पहला मामला है। और देखिए, डिपेंड है कि अब जो झोला छाप डॉक्टर हैं, हर ड्रग का ना एक वो होता है, हम इसे ड्रग कहेंगे क्योंकि मेडिकल टर्म में, तो हर ड्रग का एक टर्म होता है कि कब देना चाहिए, कितना देना चाहिए, कौन से एरिया में रहना चाहिए। अब देखिए, दवाओं पे लिखा रहता है कीप इन कोल्ड स्टोरेज, हाँ ठंडे जगह रखो। आपने उसे गर्म जगह रख दिया, धूप पे रख दिया। जैसे कोविड की वैक्सीन थी, उसको ठंड में रखना, ठंडे जगह पे रखना था, लेकिन गांव देहात तक वो वैक्सीन पहुंच रही थी तो गर्म हो जा रहा था, ठीक से कोल्ड स्टोरेज नहीं था। तो इस तरह की तमाम एडवाइजरी अब जो है केंद्र सरकार ने जारी की। तो पहला एडवाइजरी था कि मेडिकल स्टोर को बिना डॉक्टर की पर्ची के दवा देने से मना कर दिया है। मतलब अपनी तरफ से कोई भी मेडिकल स्टोर वाला जो केमिस्ट है वो डॉक्टर नहीं बनेगा, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बेसिस पर ही दवा दी जाएगी, ये कहा गया। दूसरा, जो नियम तोड़ने पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और बिल्कुल छत्तीसगढ़ में भी अलर्ट दिया। एडवाइजरी के बाद छत्तीसगढ़ में सरकार ने अलर्ट मोड पर आ गया और उन्होंने भी जांच दे दी और 2 साल के बच्चों को उन्होंने पूरी तरह से बैन कर दिया है। देखिए, 2 साल के बच्चों के लिए पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। तो ये बहुत अहम फैसला है, क्योंकि इस तरह से आप राजस्थान में देखिए 4 बच्चों की मौत हो गई, MP में 14 बच्चों की मौत हो गई, और इसके बाद कुछ लोगों को अरेस्ट भी किया गया, कुछ डॉक्टर को, कुछ मेडिकल स्टोर्स वालों को। लेकिन सवाल ये है कि गलती किसकी है? दवा कंपनी की, उस डॉक्टर की, या उस मेडिकल वाले की? किसी एक को तो आपको कटघरे में खड़ा करना पड़ेगा जिसकी गलती है, जवाबदेही बनती है। क्योंकि अभी तो पूरा झोल झाल लग रहा है, पता नहीं चल रहा है किसकी गलती है, लेकिन भुगतान तो उन घर वालों को करना पड़ रहा है जिनके 14 बच्चे इस वक्त उनके साथ नहीं है। और चिराग जी देखिए, एडिशनल ड्रग कंट्रोल BR साहू का बयान आया है कि कफ सिरप और अन्य दवाएं केवल डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही दी जाएंगी। पहले से मौजूद नियम को अब सख्ती से लागू किया जाएगा। नहीं, सवाल ये है कि ये जो कफ सिरप है कोल्ड ड्रिफ्ट, क्या इसी में दिक्कत है या और भी कुछ और जो कफ सिरप है उनमें दिक्कत है? और ये दिक्कत क्यों डेवलप हो रही है? जो कंपनीज इसको बना रही है, ऑब्वियसली वो ड्रग नियमों का पालन कर रही होंगी, वो सरकार से अप्रूव होंगी, कोई आज से तो नहीं बना रही, कई सारी कंपनीज जो बना रही हैं। तो ऐसे इनमें कौन सी दिक्कतें आ रही हैं जो जिसकी वजह से सब कुछ हो रहा है? देखिए, ये सिर्फ एक कप सिरप में प्रॉब्लम नहीं है। जो राजस्थान में जो कप सिरप है वो अलग है, इससे पहले हमने एक कप सिरप का केस देखा, वो भी अलग था। लेकिन देखिए, बार बार जोर किस पे दिया जा रहा है कि विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन, अगर मुझे बोला गया है कि 10 mg का दवा खाना है और 2 साल के बच्चे नहीं खा सकते, तो 2 साल के बच्चों को नहीं देना है और 10 mg की दवा नहीं खानी है। हाँ, अगर कोई ज़बरदस्त, कोई अपने मन से, मैं जाके मेडिकल स्टोर वाले से पूछ के ले रहा हूँ कि क्या मैं दवा ले लूँ, क्या मैं ये दवा दे सकता हूँ, तो वो तो एक तरह से पूरा नज़रअंदाज कर रहे हो कि जो एडवाइजरी जारी हुई है। अब देखिए, 3 वर्गों के लिए एडवाइजरी की है। पहले मरीजों के लिए, सर्दी खांसी बुखार पर तुरंत सरकारी अस्पताल जाएं। अगर बच्चा 6 घंटे तक पेशाब नहीं करता तो तुरंत डॉक्टर से मिले। झोला टॉप डॉक्टर से इलाज ना कराएं। उबला पानी, ताज़ा खाना और स्वच्छता पर ध्यान दें। ये बेसिक है, ये बेसिक आपको फॉलो करना है। देखिए, लेकिन गांव देहात में पैसे बचाने के चक्कर में ना चिराग जी, लोग चले जाते झोला छाप डॉक्टर्स के पास, क्योंकि आमदनी नहीं होती। और सरकारी अस्पताल में हमें पता है कि किस तरह की व्यवस्था है, तो लोग वहाँ जाने से भी बचते हैं। मेडिकल स्टोर संचालकों के लिए सबसे मेन चीज़ है, अहम चीज़ है इसमें, बिना प्रिस्क्रिप्शन के कॉम्बिनेशन ड्रग्स ना दे। ये तो ऐसी एडवाइजरीज हैं जो हमेशा फॉलो करनी चाहिए, क्योंकि लेकिन फॉलो नहीं होती, जिसकी वजह से बेस्ट एग्जांपल मैं अभी बीच में कहीं गया था चिराग जी, और मेरा पेट खराब हो गया था, लूज मोशन। मुझे 5-6 टैबलेट लिखा, मैं मेडिकल से ही ले लिया, मेरी गलती थी। मैं मेडिकल स्टोर पे गया, मैंने बोला मेरा पेट ठीक नहीं, मुझे लूज मोशन हो रहा है, तो मुझे 5-6 दवा दे दी, कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग दे दिया।
तो जो कि मुझे भी नहीं लेना चाहिए था और उस केमिस्ट को भी नहीं थी। पहली तो मेरी जिम्मेदारी बनती थी कि मैं ना लूँ, और दूसरी उस केमिस्ट की भी जिम्मेदारी बनती थी कि वो बिना प्रिस्क्रिप्शन के मुझे ना दे। और मैंने तो गलती कर दी, मैंने ले लिया क्योंकि मुझे अपना समय बचाना था। मैं सोचा डॉक्टर के पास कौन जाए, मेडिकल स्टोर वाले को तो सब पता होता है, वो तो रेगुलर दवा देता होता है, लेकिन उसे ये नहीं पता ना मेरी हालत किस तरह की ख़राब है, कौन सा ड्रग कौन सा मुझे सूट करेगा, जो कि हमारे यहाँ आम तौर पर बड़ा चलता है, बहुत ईजी प्रचलन है। आप किसी भी मेडिकल पे चले जाओ, कोई दवा मांग लो, आपको दे देंगे, कोई मनाही नहीं है, बिना प्रिस्क्रिप्शन। जानकारी निकल कर आई कि कफ सिरप खांसी को दबाने और कफ को पतला करने के लिए बनाया जाता है, लेकिन हर खांसी में दवा लेना कोई ज़रूरी नहीं है। बिना खांसी का कारण जाने बिना दवाई लेना खतरनाक भी हो सकता है, इस तरह की डॉक्टर्स की एडवाइस है। हर कफ सिरप अलग तरह की खांसी के लिए होता है और गलत सिरप पीने से असर नहीं होता है, हालांकि साइड इफेक्ट जरूर हो जाता है। यानी कि देखिए कई तरह की खांसी होती है, गीली खांसी होती है, सूखी खांसी होती है, तो इनके अलग अलग कफ सिरप हैं, कह रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए उन्होंने तो यहाँ तक बोला है कि एंटीबायोटिक जो दवा है ना वो भी बिना पर्ची के ना दीजिए। बहुत लोग खुद के मन से भी एंटीबायोटिक देने लगते हैं। तो अब देखिए पहले दवा से ले रहे बच्चों की निगरानी करें, अब तो अगर 6 घंटे तक यूरिन नहीं करता, वही अब चीज़ें बताया जा रहा है। लेकिन मुझे लगता है कि एक साथ 14 बच्चे मरे, तो हर के मेडिकल वाले ने गलत लिखा है या हर मेडिकल वाले ने अपने मर्जी से दे दिया, थोड़ा सोचने का विषय है कि या कोई ऐसा पर्टिकुलर मेडिकल स्टोर था जहां से सारी ये दवाई खरीदी गई, या तो वो कोई एक्सपायरी बेच रहा था, या ऐसा था कि उसमें जहरीला जो केमिकल है वो ज़्यादा डेवलप हो गया। देखिए कोल्ड ड्रिप सिरप में 46.2% DEG पाया गया। हाँ, छिंदवाड़ा की रिपोर्ट है ये। तमिलनाडु लैब रिपोर्ट में ये मात्रा 48.6 DEG था। DEG यानी डीथलाइन ग्लाइकोल, एक जहरीला रसायन है जो किडनी को बुरी तरह से नुकसान पहुंचाता है। अब अन्य सिरप की रिपोर्ट नेक्स्ट्रोडीएस और मेटाटॉल सिरप की रिपोर्ट ओके आई है, मतलब वो ठीक है। कुल कोल्ड ड्रिप में हाँ, कुल 19 दवाओं का सैंपल लिया गया, जिनमें से 12 की रिपोर्ट आ चुकी है, 7 सैंपल की रिपोर्ट अभी बाकी है। और कफ सिरप पर बैन मध्य प्रदेश और तमिलनाडु पर कार्रवाई। अब क्या दोनों राज्यों में कोल्ड ड्रिप और नेक्स्ट्रोडीएस सिरप पर बैन लगाया गया है। कारण इस सिरप में सेवन से छिंदवाड़ा में 11 बच्चों की किडनी फेल हुई। सोचिए कितनी बड़ी लापरवाही है ये। और अगर इस तरह की बात है, और ये हम नहीं कह रहे, ये वो सारी रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए हम आपको बता रहे हैं जो रिपोर्ट्स आई हैं। एक और चीज़ है, स्थानीय डॉक्टर की भूमिका की जांच के दायरे में बच्चों को ये सिर्फ स्थानीय डॉक्टर की सलाह पर दिया गया। अब SIT बनाकर राज्य स्तर पर जांच शुरू की जा रही है। आप सोचिए जिस तरह से मध्य प्रदेश और तमिलनाडु में हुआ कि वहाँ पर जो स्थानीय डॉक्टर की भूमिका भी जांच के दायरे में, यानी कि क्यों उसने ऐसा लिखा। कई बार हम देखते हैं डॉक्टर्स जो है वो दवाई अपने हिसाब से पैसे मिलते हैं ना चिराग जी, कमीशन बनता है। बहुत सारे डॉक्टर्स तो दवा इसलिए लिखते हैं, कमीशन बनता है। मार्केट में जो दवा बिक रही है, जो दवा लिख रहे हैं उस पर कमीशन बनता है। जैसे देखिए हमेशा एक क्लिनिक होगा तो उसके बाजू में एक मेडिकल स्टोर होगा, और उस मेडिकल स्टोर से अगर वो दवा बिक्री हो रही है उसके प्रिस्क्रिप्शन से, तो उसका कमीशन बनता है। और ये बहुत पहले से चला आ रहा है, और ऐसा नहीं कि कुछ नया है, बहुत पहले से चला आ रही है चीज़ें। और ऐसा नहीं है सब डॉक्टर करते हैं। एक और चीज़ क्लियर करूँ, कुछ डॉक्टर जो हैं वो करते हैं। और हम देखें MR वाले होते हैं जो दवा कंपनियों में, जो मार्केटिंग वाले होते हैं, अपने दवा के बारे में बताते हैं, तो वो तो सैंपल्स भी देकर सैंपल्स दे के जाते हैं। वो फॉरेन ट्रिप्स घूमने के लिए, गिफ्ट्स, क्यों, हमारी दवा लिखो, हाँ हमारी दवा पे आपको कमीशन देंगे। तो इस तरह की चीज़ें तो हो ही रही हैं। तो देखिए जिस तरह से मध्य प्रदेश से खबर आई 14 बच्चों की मौत हुई, और उसका जो रीज़न सामने है वो आया कोल्ड ड्रिप कफ सिरप पीना। तो आप सोचिए जहरीला पदार्थ इसमें डेवलप हो रहा था, क्यों नहीं पता चला। ये बहुत बड़ी लापरवाही, और इससे आप यकीन मानिए देश भर के जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी डरे हुए हैं। और मुझे तो याद है ये खबर मैंने कल अपनी वाइफ को भी भेजी कि ये इस तरह से आ रहा है, तो हम डर गया। मैं जहाँ गया था और मैं बीमार पड़ गया, मुझे लूज मोशन हुआ, मैंने मेडिकल स्टोर से दवा खरीद लिया। मैं बहुत डर गया कि यार मैंने कितनी बड़ी गलती की, मुझे डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए था, मुझे यार फ़ोन पे कंसल्ट कर लेना चाहिए था। मेरे कितने सारे दोस्त डॉक्टर हैं, वही मुझे बता देते। लेकिन मैं गया मेडिकल पे खुद से बताकर मैंने दवा ले ली, जो कि बहुत गलत है। दोस्तों इन सब चीज़ों से बचना चाहिए, क्योंकि जो डॉक्टर है वो आपकी हर चीज़ें, हर मूवमेंट, हर एक्टिविटी को देख के, आपकी बॉडी की हालत देख के, आप किस कंडीशन में हो उसके हिसाब से वो दवा देता है। हाँ, प्रॉपर जांच परख के, और उसने उसकी पढ़ाई की है। सिर्फ मेडिसिन और केमिकल की पढ़ाई करना इट्स नॉट कि वो बहुत इनफ है। कई लोग तो मैं देखता हूँ कि गूगल से दवाइयाँ सर्च करते हैं, और वो आप सोचिए उस वहाँ से दवाई सर्च करके और खाना शुरू मैं क्या कर रहा था चिराग जी, मैं आपको बताता हूँ। मुझे जितने भी दवा दिए थे ना, मैं हर दवा के बारे में ना गूगल पे सर्च करता था और उसके बारे में पढ़ लेता था। तो मुझे लगता था मैं बहुत बड़ा विद्वान हो गया हूँ। आजकल यही कर रहे हैं ना, मैंने कोई दवा खाई, पेट खराब था, नॉर्फ्लॉक्स करके कुछ, और मैंने उसके बारे में गूगल पढ़ा। मैं अपने भाई को एक दिन बता रहा हूँ, अरे यार नॉर्फ्लॉक्स खा लेना, पेट खराब हो, मतलब एंटीबायोटिक है। अरे
हम कौन होते हैं बताने वाले, और यही जो लोग हैं कि आपस में सब हर कोई यानी खुद डॉक्टर बनने की कोई जरूरत नहीं। है। देखिए खैर, इस पर आप लोगों का क्या व्यू पॉइंट है दोस्तों, क्योंकि ये वाकई एक बड़ी गंभीर समस्या है। हालांकि अगर राजधानी दिल्ली की बात करूं तो इसको लेकर जो रेखा गुप्ता सरकार है उन्होंने स्वास्थ्य विभाग को अलर्ट मोड पर रख दिया है कि वो भी चेक करें, और अगर ऐसा लगता है तो इसकी सूचना सरकार। राजस्थान सरकार ने बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लिया। सीकर, भरतपुर और चूरू में 3 बच्चों की मौत हुई सिरप पीने के बाद। बच्चों की किडनी फेल हो गई थी। इसके बाद जांच में वही सेम सिरप का नाम आया, डेक्स्ट्रोमेथोफ्रॉन हाइब्रोब्रोमाइड सिरप, आईपी इसका नाम था। ये सिरप कांस फर्म नामक निजी कंपनी बनाती है। राजस्थान सरकार की कार्रवाई, कांस फर्म की सभी 19 दवाओं पर बैन लगा दिया। देखिए क्या स्ट्रिक्ट एक्शन लिया। ड्रग कंट्रोलर राजाराम शर्मा को निलंबित कर दिया गया। ऐसा एक्शन होता है। भाई कैसे आपने ये चेक कैसे कर रहे हैं आप ड्रग कंट्रोलर है, आपकी जिम्मेदारी है चेक करना कि भाई जो ड्रग है वो अप टू द स्टैंडर्ड मार्क्स हैं या नहीं। ड्रग कंट्रोलर जो है ना, और इनके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लगाना चाहिए कि इनके पास कितनी संपत्ति है, क्या है, उससे खुलासा हो जाएगा कि इनकी मिली भगत है कि नहीं। क्योंकि चलिए, आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताइएगा। धन्यवाद।